गुड्डू क्या है इसमें? बहुत मजा आता है पास। क्या है बेटा? इसका तो पिंक पिंक पिंकी पोंकी हो रहा है इसका। वो इसका रूम बना देगा पिंक पिंक कलर का। आई, आई, बजाओ बजाओ एक बार। ये उसको बिठाओ बिठाओ उसको। कैसे गुल्लू ऐसे? गुड्डू अरे खड़ा नहीं बैठ। ये अरे कितना प्यारा है मजा आया ना गुल्लू? गुड्डू। अब पूरी मेरा पिछवाड़े ये